रायसी और उनके दल ने 2013 में यह अध्ययन किया था। यह दिलचस्प था क्योंकि 97 वयस्क रोगियों को दो समूहों में बांटा गया। 97 रोगियों में से एक समूह को शहद और कॉफी दी गई, दूसरे को सिर्फ प्रेडनिसोन। नतीजे ये थे, शहद कॉफी वाले समूह में एक सप्ताह में खांसी 90% कम हो गई। प्रेडनिसोन वाले समूह में एक सप्ताह में खांसी सिर्फ 20% कम हुई, यानी शहद कॉफी ज्यादा प्रभावी थी। अब इसे कैसे मिलाया जाता है? वे लेते हैं, उदाहरण के लिए 4 चम्मच शहद और 4 चम्मच कॉफी, छनी हुई कॉफी, ठीक है। इस अध्ययन में वे हर 8 घंटे में 1 चम्मच की खुराक का उपयोग कर रहे थे, यानी पूरे दिन में 3 चम्मच, जिसमें आधा शहद और आधी कॉफी थी। मैं ये नहीं कह रहा कि हम डॉक्टरों के क्षेत्र में प्रवेश कर रहे हैं। मैं बस आपके साथ शैक्षिक जानकारी साझा कर रहा हूँ जो सूखी खांसी पर शहद और कॉफी के प्रभाव से संबंधित है।